हेलो मेरे हीरो भाई, कैसे उम्मीद करते हैं दोस्तों आप अच्छे होंगे। दोस्तों आज का वीडियो काफी नॉलेजेबल है क्योंकि मैं बात करने वाला हूँ मीटर सॉ या मिट्री सॉ के बारे में। जो स्क्रीन पर आप देख पा रहे हो इसका तो आप लोग यूज करते ही होंगे, पर आपको इसके जो हिडन नॉलेजेबल थिंग्स होते हैं वो आपको पता नहीं होते। तो ये वीडियो देखने का आपको ये बेनिफिट होगा कि आपको बहुत सारी जानकारी इस वीडियो में अंदर मिलेंगे। दोस्तों इसका यूज कैसे होता है, इसके अंदर की टेक्नोलॉजी क्या है और कहां से ये सबसे सस्ता दाम पे मिलेंगे, उन सारी चीजों के बारे में जानकारी मिलेगी। और साथ ही साथ आपको फुल अनबॉक्सिंग और एक एक टूल्स के बारे में इसके रिलेटेड जानकारी मिलेगी। जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हो यहाँ बॉक्स में आपका मिट्री सॉ ही है। तो सबसे पहले चलिए अनबॉक्सिंग करते हैं। सबसे पहले बॉक्स को खोलते हैं। बॉक्स खोलने के बाद कुछ इस तरीके का आपको दिखता है। ऊपर में कुछ मैनुअल मिल जाते हैं और बहुत सारे टूल्स मिल जाते हैं। ये इसका यूजर मैनुअल हुआ, इसको आप ओपन करोगे तो उसमें बहुत सारे थिंग्स लिखी हुई मिल जाएंगी। यहाँ पे साथ में कुछ बुकलेट मिल जाते हैं जिसमें इसी मशीन के बारे में आपको डिटेलिंग दी रहती है। उसमें आपको यह भी पता चल जाता है कि आखिर इसको जब हम लोग असेंबल करते हैं तो इंस्टॉल कहां से हो गया। ये आपका ब्लेड हो गया जो कि इसके ऊपर आपकी उभार रहती है, उसी की मदद से कटती है। और ऊपर में ये सारे टूल्स हो जाते हैं जो कि आपको इसी के साथ कनेक्ट करना होता है। यहाँ पे एक थर्माकोल में पैकेजिंग होती है और पैकेजिंग काफी अच्छा है देखने में भी। और ये आपका मेन मशीनरी हो गया। दोस्तों इस मशीनरी को उठाएंगे तो वेट भी काफी ठीक ठाक है और पोर्टेबल हो सकता है। इसको हम लोग एक जगह से दूसरी जगह ले जा सकते हैं। यहाँ पे पैकिंग काफी अच्छी होती है और यहाँ पे मेन इसका ऊपर वाला पार्ट मिल जाता है जिसको हम लोग मूव करके नीचे की तरफ करते हैं। तो ये तो आपकी सारी चीज होगी। ये मेनली इवोल्यूशन की आपकी मिट्री सॉ है। इवोल्यूशन एक ब्रांड है जो कि यूके में तो काफी प्रचलित है, पर इंडिया में हो या ना हो तो पहले हम लोग देख लेते हैं कि इसके साथ क्या क्या आपको मिल जाता है। ये आपका नीचे वाला इसका पोर्शन हुआ और ये नीचे में आपका देख पा रहे हो कि शटल्ड आउट है। अब इसमें क्या करना होता है कि ऊपर का जो पोर्शन होता है उसको लगाना होता है। यहाँ पे आपको कुछ होल्स मिल जाती हैं, उन्हीं पे उसको माउंट कर देना होता है। तो ये आपका यहाँ पे मिल जाता है कुछ रिंच जिसकी मदद से हम लोग कसेंगे, जो कि आप आगे वीडियो में देखिएगा। तो इसको कसने से पहले इसको देख लो कि ये ऐसे मूवेबल होता है, क्योंकि आपको जब लकड़ी काटनी होती है तो अलग अलग डायरेक्शन में और अलग अलग एंगल से काटनी होती है, इसलिए ये मूवेबल होता है। यहाँ पे मिल जाती है ये आपका लगाने वाला एक स्क्रू टाइप की। दोस्तों बात करें इस मशीनरी की तो इसकी पावर कंजप्शन 1500 वाट होती है और जो इसकी स्पीड होती है नो लोड स्पीड 3750 आरपीएम होती है, मतलब 3750 आरपीएम। तो ये तो स्पीड होगी जो कि नो लोड पे, मतलब कि कोई इसमें लोड नहीं देंगे। तो यहाँ पे ये आप देख पा रहे हो कि यहाँ पे कसने के बाद इसको हाथ से पकड़ के ऐसे मूव ऑन कर सकते हो। ये इसका जो डाउनग्रेड पार्ट होता है वो होता है दोस्तों। अब दोस्तों इसके साथ साथ होल्ड डाउन क्लैंप भी मिलता है और फ्रंट क्लैंप भी मिलता है। तो जो होल्ड डाउन क्लैंप है वो आप यहाँ पे देख पा रहे हो। यहाँ से इसको आपको इसमें इंसर्ट कर देना होता है और वहां से खोलने के बाद उसके बाद उसको कस दोगे आप तो ये फिक्स हो जाता है दोस्तों। अब कुछ मशीनरी इस तरीके का आपका दिखेगी। अब जो अपर्स पार्ट होते हैं उसको हम लोग को फिक्स कर लेना होता है। तो अपर्स पार्ट के अंदर ही मोटर लगी रहती है और दो यहाँ पे होल दी रहती है। उस होल को क्या करना होता है, उसमें इंसर्ट कर देना होता है, जो हम लोगों ने अभी क्लैंप लगाया। अब उसको इंसर्ट करने से क्या होगा कि अच्छे तरीके से माउंट हो पाएगा। तो उसको आप देख रहे हो कि अच्छे से उसमें फिक्स कर देना होता है और आगे से पीछे ये मूवेबल हो जाता है। जैसा आपको करना है वो मूव अप्रोप्रिय हो जाएगा। अब दोस्तों जो इसमें ब्लेड होता है वो यहाँ पे एक आपका पिनअप दिया रहता है, उसको आप दबाओगे और यहाँ से स्क्रीन से खोलोगे तो इसके अंदर जो ब्लेड होती है कटिंग ब्लेड उसको लगा देते हैं। ब्लेड की अगर लंबाई की बात करें या चौड़ाई की तो इसकी 8 इंच की होती है इसकी जो रेडियस होती है। और ये ब्लेड काफी साफ होता है क्योंकि मेनली इसी से कट होता है। दोस्तों मजे की ये बात है कि वुड के साथ साथ मेटल को भी काटता है। वुड में बात करें तो हार्डवुड, टेनलाइज्ड वुड, एमडीएफ वुड या आपको रिक्लेम्ड वुड विथ नेल्स और स्टड वुड को भी ये काट देता है। और मेटल्स में बात करें तो माइल्ड स्टील हो गया, ट्यूब हो गया, केबल ट्रे, एल्युमिनियम, प्लास्टिक, पाइप्स, रबर या रेनफोर्स्ड होल्स, सारी चीजों को ये काट देता है। इसके साथ साथ आपको कुछ और भी यहाँ पे मिल जाते हैं टूल्स। जो क्लैंप होते हैं इसको आपको कस देना होता है। कसने के लिए यहाँ पे आपको स्क्रू दिए रहते हैं, स्क्रू ड्राइवर या उसको एक टूल्स कर लो एक प्रकार का दिया रहता है जिसको आपको इजीली अपने हाथों से कस देना होता है और दिखने में ये काफी अच्छा लगने लगता है। तो ये सारी चीजें अगर कसने आपको नहीं आता है, असेंबल करने नहीं आता, तो इसके यूजर मैनुअल मिलते हैं उसमें ये सारी चीजें बाकी अच्छे से लिखी रहती है। अब यहाँ पे होल्डर एक होती है जो कि आपको जो वुडन चीज होती है उसको होल्ड करती है, उसको भी यहाँ पे आपको कसने के लिए इस तरीके का होता है। और यहाँ पे और कुछ एक्स्ट्रा यहाँ पे मिल जाती हैं नोब्स, इसको ऊपर में यहाँ पे लगा देना होता है जो केबल टाई की तरह काम करता है। यहाँ पे केबल को फिक्स कर लेना होता है। दोस्तों ये कुल मिला के इलेक्ट्रिसिटी पे चलती है, जैसा कि आप यहाँ पे केबल देख रहे हो, और सिंगल फेज इलेक्ट्रिसिटी पे चलती है मशीन।
और यहाँ पे आप देख पा रहे हो कि यहाँ पे जो नट्स है उसको कस दिया गया। अब यार यहाँ इस बार ट्रायल लेंगे हम लोग। तो यहाँ पे देख पा रहे हो कि मूवेबल है, हाथ से आप वहाँ पे ऊपर नीचे कर लोगे, वहाँ पे एक आपका नॉब रहता है, उसको दबाओगे तो आपका जो ब्लेड है वो नीचे की तरह नुकीले आ जाएगा। अब यार कितनी उम्दे तरीके से मशीनरी फिक्स हुआ वो आपको दिख ही गया। अब आगे दिखाएंगे कि कुछ प्रोजेक्ट्स बना के कि आखिर क्या ये मशीनरी शार्प काटती है या शार्प नहीं काटती है। तो दोस्तों यहाँ पे देख पा रहे हो कि यहाँ पे एक लकड़ी हुआ और लकड़ी पे स्केल की मदद से हम लोग वहाँ पे एक मार्केशन कर लिए। उसके ऊपर में हम लोग अपने मशीनरी को पावर सप्लाई दिया हुआ है, हम लोग केवल इसमें ट्रायल करके देखते हैं। तो यहाँ पे देख पा रहे हो कि मशीनरी चलने लगे और क्या स्पीड से चल रही है यार। और यहाँ पे नीचे की तरफ आप ले आओगे तो यहाँ पे देखोगे प्रोजेक्ट जब हुई तो कितना जल्दी से काट दी। दोस्तों सबसे ज़्यादा इसका यूज होता है एक्यूरेट क्रॉस कट करने में। जैसा कि आप देख पा रहे हो यहाँ पे आपका छोटा टुकड़ा लकड़ी का दिख रहा है और ये बड़ा वाला टुकड़ा लकड़ी का तो दिख ही रहा है। और अगर हम इसको स्केल से नापेंगे तो देखो यार एकदम से सीम, एकदम जो कहलाता है स्मूथ कट, वो काटा है। मिट्री शॉ का यही खासियत होता है दोस्तों कि ये काफ़ी स्मूथ और काफ़ी अच्छे तरीके से कट करता है, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो दोनों तरफ से एंगल मैच करा के। अब सबसे यार अनोखी चीज़ इसके बारे में ये है कि ये अलग अलग एंगल पे भी कट करता है। ये जो आप देख रहे हो ये तो एकदम सीधा ऊपर से आप ब्लेड को नीचे की तरफ ला रहे हो और ये सीधा सीधा कट कर दे रहा है। पर अगर आप किसी एंगल पे कट करना चाहो तो वो भी कर देगा। देखो और एक बात ये है दोस्तों कि इसमें जो धूल निकलता है वहाँ पे एक आपको दिया रहता है जिससे आपको धूल को, डस्ट को हटा लोगे। तो जैसे कि यहाँ पे देख पा रहे हो कटने के बाद धूल निकल रहे हैं, तो धूल को हटाने के लिए वहाँ पे आप देख रहे हो कि एक वैक्यूम क्लीनर टाइप का समझ लो वो दिया रहता है। अब देखो एंगल कट करना है तो यहाँ से आप नॉब को घुमाओगे और एंगल पे, जितने एंगल पे आपको कट करना है उतना पे घुमा लो। अब देखो यहाँ पे आप लकड़ी को सीधा ही रखोगे पर देखोगे ब्लेड और आपका होल्डर दोनों एंगल पे है। अब यहाँ पे आप जैसे ही ब्लेड से कट करोगे तो आपको किसी एंगल पे ही कटेगा, जैसा कि आपको यहाँ पे दिख रहा है दोस्तों। यहाँ पे फटाफट कट के तैयार। अब यार ये चीज़ें छोटा छोटा हम लोगों को काटने में बहुत सारे, पहले आरी होता था, बहुत सारे शॉ है, जैसे जिग सॉ हो गया, सर्कुलर शॉ हो गया, टेबल शॉ हो गया। तो ये एक मीटर शॉ होता है, लोगों को बहुत कुछ नहीं पता रहता है, इसलिए मैंने ये वीडियो बनाया। अब देखो यार इसकी जो थिकनेस है इस लकड़ी की, इस वुडन की, बहुत ज़्यादा है, फिर भी देख रहे हो कि कट करके दे रहा है, क्योंकि ये सीधा मीटर शॉ ऊपर से प्रोजेक्ट करता है। जिसको हम लोग बोलते हैं कि एकदम पोजिशनिंग ए माउंटेड ब्लेड ऑन टू बोर्ड, मतलब सीधा जो आपका ब्लेड होता है सीधा पोजीशन करता है आपके बोर्ड पे। लकड़ी बोल लो या मेटल, उसी को हम लोग बोर्ड कह रहे हैं दोस्तों। इसके साथ साथ आपको यहाँ पे वैक्यूम क्लीनर मैंने बताएंगे, जो धूल होता है, डस्ट होता है, उसको साफ करने के लिए इसमें इंटीमेट दी रहती है, जिससे आप धूल को साफ कर लोगे। यहाँ पे साथ यहाँ पे आपको स्प्रे मशीन मिल जाती है, जिससे आप जितना भी इसमें डस्ट लगी रहती है वो आपको ईजिली साफ होते हैं। चलिए दोस्तों अब जान लेते हैं कि इसकी कीमत क्या है। तो ये इवोल्यूशन की मशीन इंडिया मार्ट की वेबसाइट पर देखें तो 32,300 की आ रही है। पर यार घबराओ नहीं, आगे मैं बताऊंगा कि आपको क्या करना है, कहां से लेना है। यहाँ पे प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन की बात करें तो वही पावर कंजम्पशन दी हुई है, नो लोड स्पीड की बात की हुई है, मटेरियल एमएस की बनी होती है, ये मटेरियल एमएस की बनी होती है, जिसकी मशीनरी है वो एमएस मतलब माइल्ड स्टील। और यहाँ पे आपका और भी डिस्क्रिप्शन के बारे में दी होती है। तो इसकी कीमत और इसके लुक की बात करें तो देखो यार ये अलग मेटल भी और वुडन दोनों को भी कट करता है। यहाँ पे दिया हुआ है मल्टी कट्स, और कट्स टाइल या ब्रिक्स लकड़ी के साथ साथ आपका टाइल्स भी कट कर सकता है, या ये ईंटे को भी कट कर सकता है, या मेटल को भी कट कर सकता है, जैसा कि यहाँ पे कुछ आपका फोटोज में आपको दिखाई गई है। इवोल्यूशन मशीनरी आपका दिखाई गई है। ये देखो यार 4 तरह की कट करता है, क्रॉस कट हो गया, मिट्री कट हो गया, या कंपाउंड कट हो गया। ये सारी चीजें आपको पता होनी चाहिए। क्रॉस कट मतलब हुआ कि सीधा कट करेगा क्रॉस सेक्शन को, मीटर कट मतलब हो गया कि सीधा आपका प्रोजेक्ट करेगा। अब यार यहाँ पे मशीनरी इसकी काफ़ी उम्दा है, पर इसकी कीमत 32,000 है। पर चलो इसका बॉच कर देखते हैं। एक बॉच ब्रांडेड कंपनी है यार, 20,299 रुपये में ये आ रही है। काम तो सेम चीज़ है, ये भी वुडन कट करती है, मेटल कट करती है, पर इसकी कीमत कम क्यों है? क्योंकि यार ब्रांड टू ब्रांड आपको ये पता है चीज़ों में डिफरेंस आती है। इसकी जो लंबाई चौड़ाई ऊंचाई दी हुई है वो mm में यहाँ पे दी हुई है, आप देख पा रहे हो। और इसकी कीमत 20,299 है। और नीचे में आओगे दोस्तों तो और भी आपको मशीनरी मिल जाएगी जिसकी कीमत 9,000 भी है।
15,000 भी है, 16,000 भी है, पर यार लेना तो अच्छा ही लेना जो कि 20,000 के बजट में आती है। आगे और भी एक दो मॉडल्स आपको दिखाऊंगा, लेकिन इसी मशीन की कीमत 20,000 जो दिखा अमेजन पे, इंडिया मार्ट में 15,000 दिखा रही है, 15,550 रुपया। तो ये भी मीटर सॉ ही है। यहाँ पे आप देखोगे तो यहाँ भी आपको पावर कंजम्पशन या पावर टूल्स टाइप या स्पीड के बारे में बहुत सारी जानकारी मिल जाती है दोस्तों। अब देखो यार, इवोल्यूशन के बारे में बताया तो मैंने खुद इवोल्यूशन के साइट पे जाके बहुत अच्छे से एनालिसिस किया था ताकि आपको और अच्छे से एक्सप्लेन कर पाए। और देखो यार, कट्स की बात करें तो मैं क्रॉस कट्स, मीटर कट्स और बेवल कट्स और कंपाउंड कट्स, इसमें केवल डिग्री के अंतर होते हैं। देखिए जो कोस्ट में 0 डिग्री इंटू 0 डिग्री या 0 डिग्री इंटू 50 डिग्री लिखी हुई है, मतलब कि आपका जो एंगल्स होता है अगर आप बैरी करोगे तो कट्स अलग अलग नाम से जाने जाते हैं। ये सारी चीज़ें मैंने कंपाउंड कट्स के बारे में ये मैंने इवोल्यूशन के जाके साइट पे देखा था। तो दोस्तों ये आपको वीडियो कैसा लगा? उम्मीद है कि ये मशीनरी आपको पसंद आया होगा। दोस्तों अगर पसंद आया तो एक लाइक दबाना तो बनता है। दोस्तों हमारे इसी चैनल पे वुड से रिलेटेड बहुत शानदार मशीनरी एक्सप्लोर किया हूँ, आप जाके देख लेना और हमें बताना कि आपको वो सारी वीडियो कैसी लगी। दोस्तों इस चैनल का टैगलाइन एक प्रयास है, तो हमारी प्रयास रहती है कि आप तक अच्छी वीडियो पहुंचाने के लिए। तो दोस्तों इस चैनल को अभी सब्सक्राइब करके इस फैमिली का हिस्सा बन जाए। दोस्तों ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।